आज मैं आप लोगों के साथ एक सिंपल सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ कि आजकल बहुत ज़्यादा कोल्ड हो रहा है, कफ हो रहा है और मेरे पास काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि मैम कुछ ऐसा बताइए कि जल्दी से हम लोग अपने कोल्ड से रिलीफ पा सकें। तो एक छोटी सी मैं होममेड रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। ग्रीन टी तो हम सभी पीते हैं, तो हम सभी के घरों में ग्रीन टी ईजिली अवेलेबल है। तो उसमें हमें करना क्या है वो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि सबसे पहले ये मैंने इस जग में थोड़ा इसको फोकस करो। मैंने जग में थोड़ा सा पानी लिया है, अराउंड 1 कप 2 कप बड़ा मेरा ये कप है, तो इसके हिसाब से मैंने पानी लिया है। जब तक ये बॉइल्ड हो रहा है इसमें मैंने ये 5 से 6 तुलसी के पत्ते मैं डालूंगी और ये जिंजर पाउडर है। ये आपको ईजिली किसी भी ग्रॉसरी से, किराने वाले की शॉप से मिल जाएगा। तो ये जिंजर पाउडर है। इसके साथ ये जो है ऑर्गेनिक इंडिया की तुलसी हनी कैमोमाइल ग्रीन टी है। इसके सैशेज हम यूज करने वाले हैं, तो ये ईजिली आपको कहीं पे भी मिल जाएगी। इसको फोकस करो। ये कैफीन फ्री है, आप देख सकते हो। स्ट्रेस रिलीविंग भी है, कामिंग भी है और ये कोल्ड में भी आपको हेल्प करने वाली है। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि आपने करना क्या है। अब जैसे पानी हमारा बॉयल हो रहा है तो इसमें हमें साथ के साथ ये तुलसी के पत्ते हम इसमें डाल देंगे और अराउंड ½ टीस्पून के करीब ये मैं जिंजर पाउडर ले रही हूँ। मेरा कप का साइज बड़ा है तो उस हिसाब से मैं ½ टीस्पून ले रही हूँ। जो स्मॉल छोटा साइज का जो कप है उसके लिए आप इसका थोड़ा सा और अमाउंट कम कर लेना। ये मैंने इसमें डाल दिया है। साथ के साथ ये आप देख सकते हो बॉयल होना शुरू हो गया है। साथ के साथ ये मैंने टी बैग्स ले लिए हैं। इसमें से मैं थ्रेड निकाल के ये डाल रही हूँ। मैंने ये पाउडर खोल के नहीं डाला है, सिंपली थोड़ा फिल्टर करने में हमें ईजी हो जाएगा। जो एक्सट्रैक्ट है वो गर्म पानी में चला जाएगा इसका। तो ये मैं 2 सिंपल मैंने डाल दिए हैं। अब मैं इसको 2 से 3 मिनट के लिए बॉयल होने के लिए छोड़ दूंगी। तुलसी जो है बहुत अच्छा सूदिंग इफेक्ट देगा आपके ब्लॉकेज को, जो गले में नाक में हो रही है। इनफैक्ट आप इससे अपना इस तरह से भाप भी ले सकते हैं कोल्ड के टाइम, तो आपको इंस्टेंट रिलीफ भी मिलेगा क्योंकि तुलसी आपके स्किन के लिए भी अच्छा है, कोल्ड और कफ को भी क्योर करता है। जिंजर है इसके अंदर, वो भी बहुत ज़्यादा सूदिंग इफेक्ट देगा आपको। और इसमें जो कैमोमाइल है, कैमोमाइल इज़ द बेस्ट रिलीफ प्रोवाइड करने वाला एक इंग्रेडिएंट है जो जनरली मेडिसिन में भी आजकल यूज़ हो रहा है, आयुर्वेदा में। तो अब जैसे इसमें ये आ रहा है तो मैं अपने फेस पे भी ले सकती हूँ। आप जनरली यूज कर सकते हो इसको फेस के लिए भी, और अपना आप सूदिंग इफेक्ट भी एकदम देगा। बहुत अच्छा। ये अब आप देख रहे हैं ये बॉयल होना शुरू हो गया है। इसको मैं बंद कर दूंगी। इसको मैं तकरीबन 1 से 2 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी और जब इसका टेम्परेचर ऑलमोस्ट रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा या फिर थोड़ा सा इतना हो जाएगा कि मैं इसको पी सकूं, फिर मैं इसको इसमें ले लूंगी, फिल्टर कर लूंगी। तो ये मेरी तैयार है कोल्ड रिलीफ टी। तो जो मैंने सिंपल अपने घर में अवेलेबल ग्रीन टी की हेल्प से बनाई है, इसमें से मैंने जिंजर पाउडर और तुलसी ऐड किया है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब इट। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और मैं डेफिनेटली नेक्स्ट वीडियो भी बनाऊंगी अपनी। जैसे जैसे मेरे पास क्वेरीज आती जाएंगी उसके हिसाब से मेरी वीडियोज और बनती चली जाएंगी। थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट।